हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल कुमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है राहुल कुमार स्टडी सेंटर। दोस्तों मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो में। देख सकते हैं दोस्तों, ये हिस्ट्री का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो रेलवे ग्रुप डी, आईएसटी, जीटी आदि परीक्षाओं में पूछे जाने वाला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों ये इस चैनल का चौथा वीडियो है। दोस्तों पूरा वीडियो देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों मेरे सेकंड चैनल का लिंक है जिसको मैंने पिछले वर्ष ही बंद कर दिया। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं पहला क्वेश्चन, भारतीय संघ के संस्थापक कौन थे? तो इसके लिए दोस्तों आप बता सकते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? तो दोस्तों आप सोचिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिकर्णिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समाचार पत्रों के प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार्ल्स मेटकाफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सहायक संधि किससे लागू की गई? किसने लागू की थी? तो दोस्तों आपको बताया सहायक संधि किसने लागू की? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड वेनेसली। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का हुडू का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ? तो आपको बताना है दोस्तों भारत का हुडू का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो वो है दोस्तों स्कंदगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय क्रांति की माता किसे कहा जाता है? तो आपको बताना है भारतीय क्रांति की माता किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मैडम भिकाला जी, जैसे कि यहाँ पे आप देख भी सकते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद सरकार की स्थापना की थी? तो वो है दोस्तों सिंगापुर। ये सारे के सारे दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी आपने नहीं देखा था तो इस वीडियो को पूरा देख ले दोस्तों, क्योंकि ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उदयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 1857 ईस्वी के विद्रोह में तत्कालीन कारण का क्या था? जो 1857 ईस्वी में विद्रोह का तत्कालीन कारण क्या था दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिपाहियों द्वारा चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो वो है दोस्तों सिंध में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 1857 ईस्वी के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह को कहाँ का निवासित कर दिया गया? तो वो है दोस्तों राइट आंसर इसका रंगून। चलते हैं दोस्तों अगले पेज पे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, भारतीय शिक्षा का मैग्मा कार्टा किसे कहा जाता है? तो आपको इसको बताना है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वुड डिस्पैच। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिहार में 1857 ईस्वी में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? ये दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कुंवर सिंह। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मारुति माधव के लेखक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों भवन भुट्टी।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली के केंद्रीय सचिवालय के उत्तरी और दक्षिणी खंडों का वास्तुविद कौन था? तो आपको बताना है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एडवर्ड लुटियंस। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सती प्रथा कब और प्रतिबंधित की गई? तो दोस्तों ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये तो बेसिक में एग्जाम में भी पूछे जाते हैं दोस्तों, छोटे छोटे लेवलों में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 1829। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? तो आपको बताना है दोस्तों, ये भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है। तो ये है अकबर के दरबारी कवि थे। मंगल पांडे ने किस सैन्य छवि में विद्रोह किया? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बैरकपुर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? जो कनिष्क की राजधानी कहाँ थी दोस्तों? तो पुरुषपुर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कनिष्क का राजवैद्य कौन था? जो उपचार करते हैं दोस्तों राजवैद्य, वो कहाँ तक वो कौन था? वो था चरक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तराइन की पहली लड़ाई 1991 से किसके बीच हुई थी? तो दोस्तों ये है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो आपको बताना है दोस्तों, गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रुपया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसे जाट का प्लेटो अफातलून कहा गया है? तो आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सूरजमल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एटक के पहले अध्यक्ष कौन थे? ये दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। एटक के पहले अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। तो फाइनली दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले, ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।